हेलो दोस्तों, आज मैं आपके सामने लेके आया हूँ डाबर कंपनी का स्तोपलादी चूरन जो खांसी से राहत देता है। 130 रुपये इस पे MRP है, जिसका वेट 60 ग्राम्स है। ये खांसी के लिए बहुत सर्वोत्तम चूरन है। इसको लेने का जो तरीका है, शहद के साथ मिला करके चाटना, यानी कि आधा चम्मच चूरन और 1 से 1.5 चम्मच शहद आपस में मिला करके पेस्ट बना के दिन में 3 से 4 बार चाटना है। खांसी बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाती है। चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।